क्लाइंट को बताना है कि मैं शहर से बाहर हूँ। सुन, ऐसा बोल दूँ, सर आई एम आउट ऑफ स्टेशन टिल मंडे। रुक, आउट ऑफ स्टेशन? तू ट्रेन है क्या जो स्टेशन छोड़ के निकल गया? क्या गलत बोला? स्टेशन ट्रेन के लिए होता है, लोग टाउन में रहते हैं, स्टेशन पे नहीं। बोल, आई विल बी आउट ऑफ टाउन टिल मंडे। बस एक वर्ड। तू इंसान है, कोच नहीं, वरना क्लाइंट प्लेटफॉर्म पे ढूंढने आ जाएगा। सालों से खुद को रेलवे अनाउंसमेंट बना रही थी।